हाय फ्रेंड्स, मैं आज एक वीडियो लेकर आया हूँ आपके सामने जिसमें हम वाटर टैंक अलार्म लगाने के बारे में बात करेंगे और उसमें बताएंगे कि आपको वो कैसे लगाया जाता है। ये देखिए, ये वाटर टैंक अलार्म है और इसके जो ये दो वायर हैं वो ये CTS वाला वायर दिख रहा होगा आपको, ये वाला, ये ऊपर वाटर टैंक के पास में जा रहा है वहाँ से होते हुए, और ये जो है यहाँ से हम इसको लाइन बाद में देंगे। पहले आपको वाटर टैंक अलार्म के कनेक्शन दिखा देते हैं। हम सीढ़ियों से छत के ऊपर जाएंगे जहाँ पे वाटर टैंक लगा हुआ है, और ये देखो इसमें दो टंकियाँ हैं। लास्ट में जो टंकी भरती है ये देखो यहाँ से कॉमन है, देखो ये यहाँ से पहले ये भरती है, इसमें कोई बाहर जाने का ऑप्शन नहीं है, तो ये पानी इसमें आ जाता है, ये इसमें यहाँ से निकलता है पानी। ये देखिए यहाँ से, तो हम यहाँ पे इस लेवल पे अंदर की ओर हम ये लगा देंगे। अब देखो ये वाला जो है ये लगा देंगे, थे ना, देखो ये लगा देंगे। इससे जब पानी टच करेगा तो ये वाटर टैंक अलार्म ऑन हो जाएगा। तो पहले इसके अंदर हम लगा के देखेंगे कि ये अपने को सेट कहाँ पे करना है। मैं बताता हूँ, ये यहाँ पे इसको हम ऐसे सेट करेंगे यहाँ तक के लेवल में, ये यहाँ पे लगाएंगे, यहाँ तक ये भरेगा तो अलार्म टच होगा तो ये बजने लग जाएगा। तो पहले इसको यहाँ से, अब इसको यहाँ पे सेट करना है तो यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे, यहाँ पे गांठ लग जाएगी, यहाँ से हम इसे लॉक कर देंगे। यहाँ पे हमने इसे फिक्स कर दिया इस तरह से। ये देखो ये गांठ लगा के हमें इसे फिक्स कर दिया। अब यहाँ पे जो हमें कनेक्शन करने हैं वो नीचे से जो CTS वायर आया अलार्म के पास है, ये वाइट वाला, तो इसके कनेक्शन हम यहाँ पे कर देंगे। तो ये देखिए, ये जो CTS है ये यहाँ से आ रहा है, तो हम इसको यहाँ तक कटिंग कर देंगे और फिर यहाँ से जॉइंट कर देंगे। ये यहाँ से है ना, तो इसको यहाँ से छील लेंगे। ये छिल गया, अब इस वायर को हम छील लेंगे। ये उसके एडेप्टर का है जिससे अलार्म बजेगा। इनके हम कनेक्शन कर देते हैं। कनेक्शन हमें दूर दूर रखने हैं ताकि कोई शॉर्ट सर्किट ना हो। ऐसे हो गया। अब इसको टेपिंग कर देते हैं अच्छे से, ताकि टेपिंग मित्रों अच्छे से करनी है दोस्तों, ताकि कोई भी बारिश वगैरह में इसमें पानी ना जाए। पानी जाएगा तो इसमें ये जो कार्बन आ जाएगा, कार्बन से नमक जैसा आ जाएगा, फिर ये बजेगा नहीं। तो टेपिंग में अपने को कोई कंजूसाई नहीं करनी है, टेपिंग अच्छे से करनी है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और कभी भी लगाओ आप अपने घर में, कोई भी लगा सकता है, ये नॉर्मल है, अभी आपको बता दूंगा। कभी भी लगाओ तो इसमें आपको कॉपर का ही वायर लेना है, एल्युमिनियम वाला नहीं लेना है। मैंने कॉपर का ही लिया है, ये कभी ख़राब नहीं होता जल्दी से। ये बाहर धूप सर्दी
बारिश में वगैरह रहता है तो इसका ख़राब होने का चांस ज़्यादा रहता है, इसलिए अपने को जॉइंट ये हमने कर दिए हैं। अब नीचे चलेंगे, कनेक्शन आप देख सकते हो कर दिए हैं और पास में नहीं करना है, करना है। ढकना लगा दो। अब हम नीचे चलेंगे, वहाँ पे आपको दिखाएंगे कनेक्शन इसके कैसे होते हैं। तो देखो दोस्तों, इसमें कुछ ज़्यादा टिपिकल नहीं है। ये देखो, ये जो 5 पिन है इसके अंदर हमें डाल देना है और यहाँ से ऑन कर देना है। ये यहाँ से ऑन हो जाएगा और फिर ये काम करने लग जाएगा। पर इसमें थोड़ा सा अलग है, इसमें मैं 2 वे के साथ में दूंगा, जो यहाँ से भी ऑन कर सकते हैं और मकान मालिक नीचे भी ऑन कर सकते हैं। तो इसका कनेक्शन मुझे 5 पिन का कनेक्शन इस 2 वे में देना पड़ेगा। तो 1 मिनट आप ये देखो, कर दूँ तो अब बार वही कर दियो। तो अपने को पहले चेक कर लेते हैं कि इसमें फेस आ रहा है या नहीं आ रहा। ये मोटर वाला फेस आ रहा है इसमें, तो अब अपने को इसको 2 में देना है। ये हो गई 5 पिन, ये 5 पिन का अपने 2 में दे देंगे। ये आप देख सकते हो 2 वे में 3 टर्नर है, बीच वाला टर्नर हटा रहा हूँ, जिसमें नीचे जो है इस स्विच के नीचे जो है वो फेस जुड़ा हुआ है, तो फेस नीचे से मिल जाएगा और न्यूट्रल ये है। तो किसी भी चीज़ को चलाने के लिए हमें न्यूट्रल फेस 2 की ज़रूरत पड़ती है। तो ये यहाँ से दोनों तरफ काम करने लग जाएगा। अब हम इसे यहाँ से लगाएंगे। आप देख सकते हो इसमें लाइट जल रही है। देखो लाइट ऑफ हो गई, ये देखो लाइट जल गई ऑफ। तो अभी ये काम कर रहा है। 1 मिनट हम ऊपर से पानी टच करके देखेंगे काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो अब हम देखेंगे इसे ये काम कैसे करता है। तो ये मैंने यहाँ पे प्लग लगा दिया है और वहाँ से देखो वहाँ टंकी टैंक भर गया है, तो ये आवाज़ कर रहा है। पानी की टंकी भर गई है, और अब हम इसे यहाँ से ऑफ कर देंगे। वाटर टैंक इज फुल, स्विच ऑफ द मोटर। यहाँ से ऑफ करेंगे, ये बंद हो जाएगा। ठीक है। 8 ये था दोस्तों वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू वीडियो को इतना कीमती समय निकाल के देखने के लिए।